गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हमने इससे पहले वीडियो में आप लोगों को लेसन 5 की स्टोरी स्टार्ट की थी। आज हम आपको उसी के आगे यहाँ से पढ़ा रहे हैं। इसमें एक पर्सन है चेरव्योकॉफ जो छींक देता है और जनरल ब्रिजलॉफ के ऊपर छींक पड़ती है, जिससे वो उससे माफ़ी मांगता है। अब उसके आगे ही सेज ही हैज़ फॉरगॉटन इट बट देयर इज़ मैलिस इन हिज आइज थॉट चेरव्योकॉफ। वह कहता है कि वह उसे भूल गया है, किंतु उसकी आंखों में खोट नजर आता है। चेरव्योकॉफ ग्लांसिंग एट द जनरल सस्पिशियसली ही चेरव्योकॉफ ने जनरल की ओर शंकास्पद नज़रों से देखकर सोचा, ही वॉन्ट इवन स्पीक, आई मस्ट एक्सप्लेन दैट आई डिडंट मीन इट। वह बोलेगा भी नहीं, मुझे उसे स्पष्ट करना चाहिए कि मैंने जानबूझकर यह नहीं किया। दैट स्नीजिंग इज ए लॉ ऑफ नेचर, की छींक प्रकृति का नियम है। और इल्स ही माइट थिंक आई वाज स्पीटिंग, अन्यथा वह सोचेगा कि मैं थूक रहा था। इफ़ ही डजंट थिंक सो नाउ ही विल लेटर, अभी भले ही वह यह न सोचता हो पर बाद में सोच सकता है। ऑन रीचिंग होम, घर पहुंचने पर चेरव्योकॉफ टोल्ड हिज वाइफ अबाउट द इंसिडेंट। चेरव्योकॉफ ने यह घटना अपनी पत्नी को बताई। शी वाज alarmed at first, but when she learned that Brijlov was not her husband, she felt reassured. वह पहले तो चिंतित हुई, पर जब उसने जाना कि ब्रिजलोफ उसके पति का चीफ नहीं है तो वह निश्चिंत हो गई। Still you must go and apologize, she said. He might think you don't know how to behave in society. फिर भी तुम्हें जाना चाहिए, वह उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। उसने कहा, वह यह सोच सकते हैं कि तुम्हें समाज में व्यवहार करना नहीं आता। That's just it, said चेरव्योकॉफ। हाँ, यही बात है, चेरव्योकॉफ ने कहा। I have apologized, but he acted so curiously. He didn't say anything sensible, but then there was no time for conversation. मैंने माफ़ी मांगी, किंतु उसने बड़े अजीब तरह का व्यवहार किया। उसने कोई समझदारी की बात नहीं कही, पर बातचीत का समय ही नहीं था। द फॉलोइंग डे चेरव्योकॉफ शेप्ड वॉर हिज न्यू यूनिफॉर्म एंड वेंट टू ब्रिजलॉफ्स ऑफिस टू एक्सप्लेन थिंग्स टू हिम। अगले दिन चेरव्योकॉफ ने शेव किया, अपनी नई यूनिफॉर्म पहनी और ब्रिजलॉफ के दफ्तर में उसको बातें स्पष्ट करने गया। इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम देयर वाज ए लार्ज क्राउड ऑफ पेटिशनर। जनरल के स्वागत कक्ष में बहुत सारे निवेदन करने वाले लोग थे। सिटिंग एट द लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम वाज द जनरल हु हैड ऑलरेडी बिगन हिज रिसेप्शन। कमरे के ठीक केंद्र में एक बड़े टेबल पर जनरल बैठे थे। कई निवेदन After he had interrogated several of the petitioner, the general raised his eyes to Chervyakov. कई निवेदनकर्ताओं से पूछताछ करने के बाद जनरल की आंखें चेरव्योकॉफ पर उठी। यस्टरडे एट द ओपेरा हाउस, इफ यू रिमेंबर योर एक्सीलेंसी, द लिटिल ऑफिशियल बिगेन, आई स्नीज्ड एंड एक्सीडेंटली स्पैटर्ड ऑन यू, एक्सक्यूज। कल ओपेरा हाउस में, यदि श्रीमान को याद हो, उस छोटे अधिकारी ने शुरू किया। मैंने छींका, दुर्घटनावश छींटे आप पर पड़े, क्षमा। यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, व्हाट नॉनसेंस, व्हाट कैन आई डू फॉर यू। लेकिन फिर तुम वही बात कर रहे हो, कितनी मूर्खता की बात है, मैं तुम्हारे लिए क्या करूं। चेरव्योकॉफ टर्न्ड पहले। ही वॉन्ट स्पीक टू मी, ही सेड टू हिमसेल्फ, दैट मीन्स ही इज एंग्री, आई मस्ट एक्सप्लेन द होल थिंग्स टू हिम। चेरव्योकॉफ डर के मारे पीला पड़ गया।
वह मुझसे बात नहीं करेगा। उसने अपने आप से कहा, इसका मतलब है कि वह क्रोधित है। मुझे पूरी बात इन्हें साफ करनी होगी। When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, Chervyakov stepped up to him and murmured, "Your Excellency, if I dare to trouble you, it is only, I can assure you, from a feeling of repentance. I did not sneeze on purpose. Your Excellency must know that." जब जनरल ने अपने अंतिम निवेदक से साक्षात्कार समाप्त किया और जाने को हुआ, चेर्व्योकोव उनके पास आया और धीमे स्वर में बोला, श्रीमान, यदि मैंने आपको कष्ट देने का साहस किया, वह केवल मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, एक पछतावे की भावना से। मैं जानबूझकर नहीं चीखा, श्रीमान को मालूम होना चाहिए।